ब्रह्मा जी कहते हैं नारद, एक ऐसा पावन समय चल रहा था, उस समय मेरे द्वारा, मुझ ब्रह्मा के द्वारा संध्या की उत्पत्ति हुई। जब संध्या का प्राकट हुआ तो संयोग से उसी समय मैंने कामदेव को भी जन्म दे दिया। और जैसे ही मैंने कामदेव को जन्म दिया, कामदेव को जन्म देते ही मैंने पुष्प का धनुष प्रदान किया और पुष्प का धनुष देकर 5 बाण प्रदान किए। कहा, कामदेव तुम चाहो इन बाणों से संसार में सारे जीव को अपने वश में कर सकते। पर मुझे क्या पता था नारद, उस पुरुष को, सुंदर स्वरूप को देखकर मेरे सारे पुत्रों में विकार आ गया। कामदेव देखने में इतने सुंदर, मेरे जितने पुत्र थे सब में विकार आ गया। और केवल पुत्रों की तो क्या चले, मुझ ब्रह्मा के हृदय में भी विकार की उत्पत्ति हो गई। ब्रह्मा जी कहते हैं, उस पुरुष के प्रभाव से सारे संसार की नारियां, पुरुष सब विकारग्रस्त हो गए। किसी में धर्म नहीं बचा, सब काम भोगेच्छा की दृष्टि से सृष्टि पर विचरण करने लगे। क्यों? अहम वासुदेवो स्थाणुर्वा पुरुषोत्तम भविष्यामस्तव वसे किमन्ये प्राणधार। कहा, महाराज कामदेव ने विचार किया कि जब जिस पिता ने मुझे वरदान दिया है, जिस पिता की आज्ञा से मुझे 5 बाण मिले हैं, इनका प्रयोग कर कर तो देख लूं। तो कामदेव ने ब्रह्मा जी के ऊपर ही अपने बाणों का प्रयोग कर दिया। अपने पिता के ऊपर 5 बाणों का प्रयोग कर दिया। और उसका परिणाम क्या हुआ? ब्रह्मा जी नारद जी से कहते, ब्रह्मा जी मेरे मन में अपनी पुत्री संध्या के लिए विकार उत्पन्न हो गया। हे नारद, मेरे जीवन में कितना भयंकर दोष। मेरी पुत्री जिसे मैंने जन्म दिया, उस कामदेव के दुष्प्रभाव के कारण मेरे हृदय में विकार आ गया। कामदेव ने जब मानस पुत्रों सहित ब्रह्मा जी के मन में विकार उत्पन्न कर दिया, तब वो संतुष्ट हो गया। उसने कहा, मेरी संतुष्टि इसमें, मुझे जो बाण मिले थे मैं अपना कार्य करने में सफल हो गया। किंतु उसी समय ब्रह्मा जी के पुत्र धर्म ने जब अपने पिता और भाइयों की दशा देखी तो भगवान शिव का स्मरण किया। इस संसार में अगर काम से कोई बचा सकता है तो शिव है। शिव के अतिरिक्त कोई संसार में ऐसा नहीं। तब धर्म ने भगवान महादेव की स्तुति करी और स्तुति करके कहते हैं, ना देव देव महादेव धर्मपाल नमोस्तुते सृष्टि स्थिति विनाशान कर्ता संभो तुमेव ही। धर्म शंकर जी की स्तुति करके कहता है, हे नाथ, आप ही सब कुछ करने वाले हैं, आपसे ही सृष्टि में धर्म की स्थापना है। धर्म के द्वारा स्तुति करने पर ब्रह्मा जी कहते, जब शिव जी प्रकट हो गए तो उन्होंने मुझ ब्रह्मा को फटकार लगाई और उसी दिन मेरे हृदय में ईर्ष्या ने जन्म ले लिया। और मैंने शिव से ऐसा द्रोह किया कि आज काम ने मुझे विकारग्रस्त कर दिया। एक दिन मैं कामदेव को भगवान शिव पर बाण चलाने के लिए भेजूंगा। मेरे द्वारा इतना भयंकर अपराध हो गया। ब्रह्मा जी कहते, मैं विकारग्रस्त हुआ, इसमें दोष तो कामदेव का था, किंतु फटकार मुझे सुनना पड़ी।